ਕਦੇ ਕਦੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਮਾਂ ਲੰਘਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸੋਚਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿੱਤ ਨਵੇਂ ਸਵਾਲ ਪੇ ਖੜੇ ਹੁੰਦੇ। ਕੁਝ ਦੇ ਤਾਂ ਉੱਤਰ ਮਿਲ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਪਰ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਵਿਚਾਰੇ ਬਸ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਘੁੰਮਦੇ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਬੜੀ ਹੁੰਦੀ ਦੇਖੋ ਕਿ ਸਵਾਲ ਸਾਡੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਪਰ ਇੱਕ ਦੇ ਖਤਮ ਹੁੰਦੇ ਆ 10 ਨਵੇਂ ਹੋਰ ਮਨ ਦਾ ਬੂਹਾ ਪਿਆ ਖੜਕਾਉਣ। ਦੇਖੋ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਲੱਭਣ ਲਈ ਗਿਆਨ ਇਕੱਤਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਅਤੇ ਜੇ ਲੋੜ ਪਵੇ ਤਾਂ ਬਹਿਸ ਵੀ ਤਕੜੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਹ ਵੀ ਕੋਈ ਆਸਾਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤਿਆਂ ਨਾਲ ਹੈ ਉਲਝਣਾ ਪੈਂਦਾ ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰ ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਮਿਲਣ ਦੀ ਥਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲਾ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਘੇਰੇ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਦੁਖੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਰਖਿਆ ਹੋਇਆ ਨੁਕਤਾ ਦੱਸਦਾ, ਜਵਾਬ ਲੱਭਣ ਲਈ ਬਹਿਸ ਖੁਦ ਨਾਲ ਕਰੋ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੁਝ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਮਿਲ ਵੀ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਜੇ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਕਰੋਗੇ ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਸਵਾਲ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੰਘ ਸੰਸ ਕੰਸੈਪਟ ਕਲਾਸਿਸ 2.0। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਗਰੰਟੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, 10ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਮੈਥਸ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ 32 ਨੰਬਰ ਆਪਾਂ 1-1 ਮਾਰਕ ਵਾਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਣਗੇ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ 32 ਦੇ 32 ਨੰਬਰ ਲੈਣੇ ਨੇ, 32 ਮਾਰਕਸ ਫੁੱਲ ਤੁਹਾਡੇ ਆਉਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 7 ਦੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੇ 1 ਮਾਰਕ ਵਾਲੇ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਸਚਨਸ 'ਤੇ ਛਾਲ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਛ ਫਾਰਮੂਲੇ ਪਹਿਲਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਈਏ। ਪੂਰੇ ਚੈਪਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਦੇਖੋ ਮਤਲਬ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਹਿ ਲਓ 3 ਸੈਕਸ਼ਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡਿਆ ਹੋਇਆ ਪੂਰਾ ਚੈਪਟਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਸੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਰੀ ਸੂਤਰ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਡਿਸਟੈਂਸ ਫਾਰਮੂਲਾ ਵਰਤਿਆ ਜਾਂਦਾ। ਡਿਸਟੈਂਸ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ 2 ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿਚਲਾ ਅਗਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ, ਸਪੋਜ਼ ਕਰੋ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈਗੇ ਏ ਅਤੇ ਬੀ, ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਸ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਐਕਸ ਵਾਈ। ਆ X1 ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਆ XY1, ਆ X2, ਆ Y2। ਹੁਣ ਖਾਸ ਗੱਲ ਕੀ ਹੈ, ਅਗਰ ਮੈਨੇ ਏ ਬੀ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਨਿਕਾਲ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ। ਉਹ ਕੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੂਰੀ ਸੂਤਰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਲਾ ਡਿਸਟੈਂਸ ਪਤਾ ਕਰਨ ਲਈ ਸਕੁਏਅਰ ਰੂਟ X2 - X1 ਹੋਲ ਸਕੁਏਅਰ ਸਾਰੇ ਦਾ ਵਰਗ ਪਲੱਸ Y2 - Y1 ਹੋਲ ਸਕੁਏਅਰ। ਆ ਇੰਨਾ ਕੁ ਫਾਰਮੂਲੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਯਾਦ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਇੱਕ ਫਿਲਅਪਸ ਵਾਂਗੂ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਦੂਰੀ ਸੂਤਰ ਬਰਾਬਰ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਲਿਖਣਾ ਹੋਏਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਦੂਜਾ ਸੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਫਾਰਮੂਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਫਾਰਮੂਲਾ, ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਵੀ ਸੈਕਸ਼ਨ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਸੈਕਸ਼ਨ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਲਾਈਨ ਸੈਗਮੈਂਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਜਿਵੇਂ ਏ ਬੀ ਲਾਈਨ ਸੈਗਮੈਂਟ ਹੈ, ਰੇਖਾ ਖੰਡ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਮੈਨੇ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਸ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਮੈਨੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਅੰਗ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲਗਾਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਉਹ ਪਤਾ ਲਗਾਉਣ ਦਾ ਇੱਕ ਬੜਾ ਸਿੰਪਲ ਜਿਹਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਜਿਹੜੀ ਲਾਈਨ ਸੈਗਮੈਂਟ ਹੋਏਗੀ ਉਹ 2 ਪੁਆਇੰਟਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੋਏਗੀ, ਏ ਅਤੇ ਬੀ ਨੂੰ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਲਿਖਿਆ। ਇੱਧਰਲੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਪਾਂ X1 ਅਤੇ Y1 ਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉੱਧਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ X2 ਅਤੇ Y2 ਦਾ ਨਾਮ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਨਿਰਦੇਸ਼ਕ ਅੰਕਾਂ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ, ਜਿਹੜੇ ਪਤਾ ਕਰਨੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਅਤੇ ਵਾਈ ਬਸ ਇੰਨਾ ਕੁ ਲਿਖਾਂਗੇ। ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਖਾਸ ਹੈ, M1 ਅਤੇ M2, ਇਹ ਕੀ ਹੈ, ਪੁਆਇੰਟ ਜਿੱਥੇ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਉਹ ਪੁਆਇੰਟ ਦੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਲੈਫਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਮਤਲਬ ਦੂਰ 'ਤੇ ਹੈ, ਰਾਈਟ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਦੂਰ 'ਤੇ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਅਨੁਪਾਤ, ਉਹਦੀ ਰੇਸ਼ੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੀ ਹੋਊਗੀ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਪੁੱਛਿਆ ਹੋਊਗਾ। ਬਿਕੋਜ਼ ਇਸ ਦੀ ਪੁਜੀਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਆਪਾਂ ਪਤਾ ਲਗਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਕਿ ਪੁਆਇੰਟ ਕਿਹੜੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਅਨੁਪਾਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ। ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੰਮ ਇੰਨਾ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਐਕਸ ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਪਤਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਫੋਰਮੂਲਾ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਢੰਗ ਜਮਾਂ ਸਿੰਪਲ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝੋ। ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇੱਦਾਂ ਹੈ, X1 ਨੂੰ M2 ਨਾਲ, X2 ਨੂੰ M1 ਨਾਲ, ਇਹ ਹਿਸਾਬ ਹੈ ਜੀ। ਇੱਧਰ ਵਾਲਾ ਉੱਧਰਲੇ ਨਾਲ, ਉੱਧਰ ਵਾਲਾ ਇੱਧਰਲੇ ਨਾਲ, ਐਵੇਂ ਮੈਚਿੰਗਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਕਿਵੇਂ, X1 M2 + X2 M1 ਡਿਵਾਈਡ ਬਾਏ
एम वन प्लस एम टू, यह एक्स की वैल्यू निकल आएगी। वाई की जो वैल्यू कढ़नी है सेम गल वाई वन एम टू वाई टू एम वन प्लस करके नीचे एम वन प्लस एम टू आना कम है जी। फार्मूला याद रख लो, बहुत कुछ वधिया हो जाएगा थोड़े वास्ते। अगली गल एक होर खास, तीसरा सैक्शन वैसे इस बार सी बी एस ई वालों भी तो पंजाब बोर्ड वालों भी कट्टिया गया से क्योंकि करोना करके काफ़ी क्लासा नहीं लगे, पर आप तुम मैं दस रहे हैं फिर भी मैं जस्ट फॉर्मूला लर्न कर लो, कोई वड्डी गल नहीं। वो सीगा त्रिभुज का खेत्रफल बारे कि जो एरिया ऑफ ट्रायंगल आप पता करना हो, लंबा जहा फार्मूला याद रखने एक छोटा जहा कोड है वह हैगा जी सैकेंड थर्ड व फस्ट सैकेंड दूजा तीजा पहला दूजा दो तीन एक दो किवें वर्तना ध्यान ना समझो। सब तो पहला एक्स वन एक् प्लस एक्स टू प्लस एक्स थ्री ये नॉर्मल है, फिर नी अंदर लिखने ने वाई दे कोऑर्डिनेट्स सिर्फ वाई वाले, वाई वाले मतलब वाई जेडे वाई दे अपने आप ट्रायंगल एरिया कट रहे हैं एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री वाई थ्री। चक्कर की है वाई अपने को तीन तरह के ने किमें वरतने ने सारे में माइनस होवे तो कोड वरतेंगे टू थ्री वाई टू वाई थ्री थ्री वन वाई थ्री वाई वन फिर वन टू लास्ट बनया वाई वन माइनस वाई टू। आ प्यारा जहा सिंपल जहा फॉर्मूला है ये अकॉर्डिंग आप अगर आप आंसर कर लेंगे, वैसे क्वेश्चन आने नहीं लगे। हूँ आप गल करिए कुछ क्वेश्चंस क्वेश्चंस वन मार्क वाले जिहड़े कि सच्ची मुच इंपोर्टेंट ने, फार्मूले की गल नहीं क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन है हेठ लिखे विचों किहड़ा बिंदू एक्स धुरे ते स्थित है, एक्स धुरे ते। एक माड़ी जी गल नूं समझो, इंग्लिश भी दस देना, फ्रॉम द फॉलोइंग विच पॉइंट इज ऑन एक्स एक्सिस, जिहड़ा बिंदू एक्स धुरे ते होएगा वह पता किहो जिहा होएगा, जरा गौर कर दे। देखो आ अपने को दो एक्सिस होंदे ने, तुहानू पता होएगा मेरे हिसाब नाल एक्स एक्सिस ते वाई एक्सिस यही होंदे ने। हुण जिहड़ा बिंदू सपोज एक दो तीन मैं कुछ इदां दे लगा देना थोड़ा जिहा ताकि तुहानू आइडिया हो जाए, दो तीन इधर नैगेटिव ठीक है माइनस एक माइनस दो माइनस तीन। खास गल हुण जिहड़ा बिंदू एक्स एक्सिस दे ही उत्ते है मतलब धुरे दे बिल्कुल उत्ते है, हुण उहदे बारे खास गल की सपोज करो इत्थे है तां इहदा पॉइंट्स पता कि इहदे कोऑर्डिनेट्स की बनणगे, पहला एक्स लिखते होंने आपां फिर वाई लिखते होंने, वाई किन्ना जीरो। अगला देखो जे मैं इहदी गल करां इह तीन जीरो है, इहदी गल करां तां की होएगा इह वन जीरो। गल समझने की कोशिश करो, जे कोई भी पॉइंट एक्स एक्सिस ते होएगा तो वह वाई का जिहड़ा हैगा कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो होएगा, वाई का कोऑर्डिनेट हमेशा जीरो होएगा, एक्स का मुल जो मर्जी होवे वाई जीरो होएगा। मतलब किहड़ा फिट बैठदा, ये नहीं है ये भी नहीं हैगा। आप या इत्थे वाई की वैल्यू जीरो है तो अपना सी ऑप्शन ठीक है जी, अभी लास्ट वाला भी गलत है। अगला क्वेश्चन सेम टू सेम इस वर्गा तो आंसर तुसी दसोगे, हेठ लिखे विचों केड़ा वाई धुरे ते स्थित है, फ्रॉम द फॉलोइंग पॉइंट्स विच इज ऑन वाई एक्सिस। मैं अंग्रेजी लिखी नहीं, मैं क्या तुम्हें पता लग गया होना, वाई धुरा मतलब वाई एक्सिस बारे पूछे। गल काफ़ी हद तक सेम उदा दी ही है, जो एक्स एक्सिस की गल करते तो वाई हमेशा जीरो आऊगा, पर जो वाई एक्सिस की गल करोगे तो जिमें आए तो एक्स हमेशा जीरो आएगा, जीरो तीन जीरो दो जीरो एक जीरो माइनस वन जीरो माइनस टू जीरो माइनस थ्री, एक्स हमेशा जीरो। तो देखो एक्स हमेशा जीरो मिल गया, अभी नहीं हैगा अभी नहीं हैगा जी अभी नहीं हैगा, सिंपल जमा सिंपल। अगे बिंदु माइनस दो माइनस तीन दी एक्स धुरे तो दूरी पता करो, दिमाग ठंडा रखियो, काम सौखा जाइए। ये क्वेश्चन
सिंपल है, बट कई बच्चों ने तो सिंपल एवं दिमाग कर लेंगे ने, बट मैं रेकमेंड कराँगा कि थोड़ा जहा बना के देख लियो तो तुहानू आइडिया लग जाएगा। अगर दिमाग बहुत तेज चलता तो बहुत वधिया गल है। देखो करना की है, क्या की रहे ने, माइनस दो माइनस तीन की एक्स धुरे तो दूरी कितनी होएगी, माइनस टू माइनस थ्री की, ये माइनस टू माइनस थ्री आएगा कितने, देखो माइनस टू आ पिया माइनस थ्री आ पिया। जे आप इन्हें पॉइंट्स की गल करिए कि टकराते हैं, ये आ लो जी आ अपना पॉइंट है जिहड़ा शो करता है माइनस टू माइनस थ्री। खास गल ये है पूछा की है इन्होंने, इन्होंने पूछा कहते एक्स धुरे तो मतलब आ वाली लाइन तो जी सीधी लाइन नज़र आ रही है तू, इस तो आ पॉइंट कितना दूर है, कितना दूर है सोच के देखो, एक दो तीन, तीन इकाइयां दूर है, थ्री यूनिट्स डिस्टेंस से है। मैंने किवें पता लग गया, मैं इतों मेजर कर लिया, मैं इतों देख लिया तीन इकाइयां दूर है, तो आंसर कितना आया तीन। दूरी कदे भी माइनस च नहीं होंगी, डिस्टेंस कैन नैवर बी नैगेटिव। तो यह ना सोचियो कि मैं थले नू ते गया सीगा तो आंसर तुसी माइनस थ्री लिखो, ना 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 ना, चाहे उपर जाओ चाहे नीचे जाओ चाहे खबे जाओ सजे जाओ जिते मर्जी जाओ, दूरी तो हमेशा पॉजिटिव ही रहनी है जी, दूरी की गल हो रही है, ठीक है दूरी। तो एक शॉर्टकट दसदा इसे नू करन दा, एक्स धुरे तो दूरी पूछी सी ना, एक्स धुरे तो जिहड़ी दूरी होगी वह वाई वाले कोर्डिनेट के बराबर होगी, जिहड़ा वाई का निर्देशक अंक है उहदे बराबर होगी, बट होगी पॉजिटिव च, आंसर आ गया। सोचने वाली गल एक मिनट ध्यान नाल सुनियो, अगर सपोज करो इहदी जगह ते पॉइंट्स इदां आंदे चार माइनस सत्त तां आंसर की आंदा, ये एक्स एक्सिस तो कितना दूर है, सत्त इकाइया दूर है, सत्त इकाइया, ठीक है जी सत्त इकाइया, एवें लिखना सी सेवन यूनिट्स द डिस्टेंस से। तो तुम एक गल समझ आई है, जो अपने कोई कोऑर्डिनेट अपने को है ने कोऑर्डिनेट्स है ने पॉइंट दिता पे है जिदी आप एक्स धुरे तो दूरी दसनी है, एक्स धुरे तो एक्स एक्सिस तो डिस्टेंस दसना अपने, तो वह डिस्टेंस ये इक्वल होगा जिन्ना वह वाई कोऑर्डिनेट होगा, ठीक है जी ये वाला, बट लैना हमेशा पॉजिटिव च आंसर, कदे भी नैगेटिव च नहीं लैना। हुण उल्टी भी गल हैगी है, बिल्कुल इसका वाइस वर्से वाली गल है कि जो तुम हम जिमें आ एक है बिंदु पॉइंट है यदि वाई धुरे तो दूरी पूछी है डिस्टेंस फ्रॉम वाई एक्सिस, तो फिर यह होगा उल्टा कर लो, जे वाई धुरे तो पूछी है तो डिस्टेंस एक्स वाला होगा, कितना आंसर आऊगा माइनस फोर, जिहड़े बच्चे बोले ने गलत है, डिस्टेंस हमेशा पॉजिटिव हुंदा है जी, तो आंसर आया बी, क्लीयर, ठीक है। अगे देखियो बिंदु तीन माइनस चार दी मूल बिंदु तो दूरी, कहिंदे डिस्टेंस ऑफ पॉइंट थ्री माइनस फ्रॉम माइनस फोर फ्रॉम ओरिजन, ओरिजन तो पता करनी है जी, डिस्टेंस पता करना, ओरिजन क्या चीज़ होंगी है, ओरिजन होंगे आ जीरो आ पॉइंट जिथे ना एक्स भी जीरो होंगे वाई भी जीरो होंगे, इतों केंद्र इदी डिस्टेंस कि आ रहा है कि दूरी पर है, किमें पता लगेगा बजाय इस देखिए आप इतने ग्राफ से मत्था कबाई करिए भावें करके भी देख लियो, तो मैं दिखा भी देना, तीन माइनस चार, तीन माइनस चार कितने आएगा, तीन माइनस चार इतने नीचे उरे को आएगा, हुण तुसी इत्थे किवें अंदाजा लाओगे भी किन्नी डिस्टेंस ते है, बड़ा मुश्किल है कि नहीं, सच्ची मुश्किल है, ए पता नहीं लगाया जा सकता, तो तरीका की है वो देखो आप लावांगे इत्थे डिस्टेंस फार्मूला, इत्थे तुक्का नहीं मारा जा सकता, डिस्टेंस कढ़ के दिखावांगे प्रोपरली, किस दे विच कढ़ना देखो, इहदे विच एक है थ्री माइनस फोर एक है जीरो जीरो, ठीक है जी, तो लावांगे किवें एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू, इसका कोई चक्कर नहीं होंदा, चाहे इसनों एक्स वन वाई वन ले लो इसनों एक्स टू वाई टू ले लो कोई प्रॉब्लम नहीं, बस डिस्टेंस कढ़ो, फार्मूला मैं लिख देना एक्स टू माइनस एक्स वन होल स्क्वायर
वाई टू माइनस वाई वन होल स्क्वायर बराबर रखांगे, मूल पर आंगे, प्यार ना मूल पर दें, जीरो एक्स टू की वैल्यू, वाई टू की वैल्यू भी जीरो है, जीरो माइनस एक्स वन की वैल्यू तीन है, कला तीन होल स्क्वायर, वाई टू की वैल्यू जीरो है, माइनस वाई वन की वैल्यू माइनस फोर है, तो गलती नहीं करनी, मैं लिख रहा माइनस फोर, हूँ दो बार इतने कट्ठे तो करना नहीं ना है, तो ब्रैकेट्स पाने जरूरी ने, फिर एक बड़ा थोड़ा जहा ब्रैकेट पा के स्क्वेयर शो कर दो, इस तो बाद निका जहा काम बस, जीरो माइनस तीन आ गया, उधर माइनस माइनस प्लस, जीरो तो चार प्लस कितने चार ही आऊगा जी, स्क्वेयर करो तो तुम्हें पता लगेगा तीन का स्क्वेयर मतलब तीन नू तीन नाल गुणा दो बारी, तीन थी है नौ तो चार चौके सोलह प्लस किता पच्ची आ गया जी, पच्ची का वर्गमूल पंज यूनिट्स या पंजाबी लिख सकते हो इकाइया, आंसर बस इन्ना आंसर, और छोटे छोटे क्वेश्चंस प्यारे प्यारे क्वेश्चन, देखो जिहड़े तुहानूं मैं पिछे फॉर्मूले दसे ने बहुत दसे सी, बहुत बहुत इंपोर्टेंट सी, उन्होंने अलावा कुछ फॉर्मूले होर भी ने जो बनते हैं ऑटोमैटिक बनते हैं, जिमें कि सब तो मशहूर फॉर्मूला इस चैप्टर दे विच का है, जो बिंदु एक्स वन ते वाई वन ने एक्स टू ते वाई टू ने वो मिला रहे मिलके कोई रेखाखंड बनता पाया लाइन सैगमेंट बन रहे है, उदा मध्य बिंदु पूछे, मध्य बिंदु मतलब मिड पॉइंट्स, तो तुहानू पहले मैं समझा देवा कि अगर आप पुराने पुराने वाला फार्मूला वरतना हो की है, बाकी फार्मूला रट्टा मार लवेंगे की है, देखो आ लाइन सैगमेंट ए बी तो मध्य बिंदु की गल कर रहे हैं बिल्कुल सेंटर की, आ पता करना तुसी एक्स वाई, ठीक है यदा कोई भी नाम रख लो पी, जिमें इतने एक्स वन वाई वन है, इतने एक्स टू है वाई टू है, उपर अनुपात होंगे सके एम वन तो एम टू रेशोज होंगे से, खास गल यह है कि मिड पॉइंट है, जो मिड पॉइंट है तो ओबियसली अनुपात की होगा बराबर बराबर एक का अनुपात होगा एक का, क्यों जो इधर भी पांच हिस्से ने उधर भी पांच हिस्से ने तो पांच ना पांच कटाओ वन इज टू वन आ गया, मतलब तुहाडे एम वन की वैल्यू अगर आप रेशो के हिसाब नाल भी करिए एम वन की वैल्यू वन एम टू की वैल्यू भी वन कट के आई है, समझ गए कट के आई है, हुण गल यह है कि जो आप फॉर्मूला लाइए एक्स ते वाई कढ़न वाला वो ध्यान ना समझो किवें लगेगा, एक्स कढ़न का फार्मूला की होंगे एक्स वन एम टू एक्स टू एम वन डिवाइड बाय एम वन प्लस एम टू, हूँ जे मैं वैल्यू पुट करा इस ध्यान नाल देखियो एक्स वन दे नाल मैं लिखा एम टू की वैल्यू किन्नी है वन, एक्स टू दे नाल मैं लिखा एम वन की वैल्यू किन्नी है वो भी वन है, नीचे लिखा मैं वन प्लस वन तो की आता मुल, एक्स वन वन ना मल्टीप्लाई किया सेम आ गया, एक्स टू भी वन ना मल्टीप्लाई किया सेम आ गया, नीचे एक तो एक दो, तो मुक्क दी गल फार्मूला बड़ा छोटा रह जाता, क्यों मिड पॉइंट दे विच अनुपात बराबर हो जाते हैं एक अनुपात एक आ जाता तो उहदे करके फार्मूले दे विच एम वन ते एम टू की वैल्यू पाओ उहदे नाल कोई फायदा इन्ना होया नहीं, बचा कि एक्स वन प्लस एक्स टू डिवाइड बाय टू, सेम गल अगर वाई का पता करना तुसी इत्थे आंसर वाई का बनेगा वाई वन प्लस वाई टू डिवाइड बाय टू, अपने को दो फार्मूले बनते हैं मतलब एक्स कढ़न वास्ते एक्स वन प्लस एक्स टू डिवाइड बाय टू, वाई कढ़न वास्ते वाई वन प्लस वाई टू डिवाइड बाय टू, आ चीज़ उन्होंने पूछी सी, ठीक है जी अगे हूँ तुम यही फार्मूले का मैं एक क्वेश्चन इतने लिखा सगा कि मिड पॉइंट दसने ने वो लाइन सैगमेंट दे रेखाखंड दे जिहड़े उन्हां बिंदुओं नूं मिला के बनते हैं, गम सौखा ही है, देखो एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू, ठीक है जी चलो आराम मुल भर दे, एक्स का मुल एक्स वन प्लस एक्स टू डिवाइड बाय टू
चलो इतने नाल कर दें वाई का मुल वाई वन प्लस वाई टू डिवाइड बाय टू एक्स वन तो एक्स टू का मुल तीन तो माइनस एक यही है ना डिवाइड बाय टू किता अगे सोल्व प्लस माइनस माइनस ब्रैकेट खुलिया माइनस बाहर आई और प्लस न टकरा गई प्लस माइनस माइनस हो गया एक रह गया बटा दो तीन चे कटे दो कटा के आ गया वन अगे वाई वन वाई टू की वैल्यू माइनस चार ते अठ माइनस चार ते अठ डिवाइड बाय टू प्लस माइनस माइनस अठ वड्डा पॉजिटिव दा तो इत्थे भी चार आऊगा पॉजिटिव दा नीचे दो कटाया दो दुनी चार आंसर आया जड़ा मिड पॉइंट दा वो आया एक्स ते वाई वन ते टू ठीक है जड़ा मध्य बिंदु आया वो वन टू आया जी बस इन्ना क्या अगे एक्स तुरे ते वाई तुरे दे काट बिंदु दे निर्देशक अंक मतलब जिहड़े कोऑर्डिनेट दसने ने आपां ने उस पॉइंट दे जिहदे ऐसा पॉइंट है जिहदे उत्ते मतलब एक्स एक्सिस ते वाई एक्सिस दोनों कटदे ने एक्स एक्सिस ते वाई एक्सिस किस ते कटदे ने लग गया पता तुस हजार हो तो जीरो जीरो ते उत्ते एक्स भी जीरो होंदा वाई भी जीरो होंदा अगे लास्ट पूछा सी कि इन्होंने कहते डिस्टेंस फार्मूला विचकारली दूरी बस आप थोड़े जिहे क्वेश्चन होर करांगे ट्रू फॉल्स तो दसने जे सही गलत होंगे ने बाकी तुम मैं फिलअप्स भी करवाती हाँ एम सी क्यू भी करवाते मेरे हिसाब से थोड़ी तैयारी होगी बस थोड़ा जहा होर काम है तो डिस्टेंस दूरी किमें पता करांगे आ एक्स वन आ वाई वन एक्स टू आ वाई टू बस मुल भर दें आप फार्मूले फार्मूला की सी एक्स टू माइनस एक्स वन होल स्क्वेयर वाई टू माइनस वाई वन होल स्क्वेयर जी ठीक है वैल्यू पुट करते हैं बड़े प्यार नाल एक्स टू की वैल्यू जीरो एक्स वन की वैल्यू आ है अजीब जी चलो जह जी भी है टेन साइन थीटा लिख दो स्क्वेयर वाई टू की वैल्यू टेन कोस थीटा माइनस वाई वन की वैल्यू जीरो ठीक है जी इस तो बाद बस अपना निका जहा काम है चलो उपर ही कर लगा देखियो जी इस तो बाद आराम ना करते हैं जीरो माइनस टेन साइन थीटा जीरो माइनस टेन साइन थीटा माइनस जीरो ने तो कोई फायदा नहीं निकलिया माइनस टेन साइन थीटा सेम टू सेम रह गया उपर स्क्वेयर प्लस एवें टेन कोस थीटा चो जीरो माइनस करो सेम ही आएगा तो इतने आ गया टेन कोस थीटा होल इतने बस स्क्वेयर पा देंगे इतने सारे दे उत्ते स्क्वेयर किया टेन टाइम्स का हंड्रड नाल साइन स्क्वेयर थीटा प्लस स्क्वेयर किया टेन टाइम्स का हंड्रड नाल कोस स्क्वेयर थीटा जिन्हें ट्रिग्नोमैट्री माड़ी मोटी की है वैसे अठवां चैप्टर है तो देखो की चक्कर है हूँ थोड़ी जी काम आऊगी जिन्हें ट्रिग्नोमैट्री की है सो कॉमन बाहर कढ़ लो अंदर बचा साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा हूँ जो किसी याद हो प्यारे प्यारे गल पता की सी हंड्रड का हंड्रड साइन स्क्वेयर थीटा तो कोस स्क्वेयर थीटा जो आप प्लस करते हाँ यदा मुल बनता होंगे वन ट्रिग्नोमैट्री है वैसे मैं दस भी सकता फार्मूला अजीब जहा है यदा पर फिलहाल आप उसके मत्था कवाई नहीं करते तो तुम आइडेंटिटी मतलब वैल्यू याद रख लियो कि साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा वो वैल्यू वन होंगी है हंड्रेड में वन मल्टीप्लाई किया हंड्रड आ गया स्क्वेयर रूट हाले तक लमकद तो हूँ स्क्वेयर रूट चो बाहर कढ़ दो सौ का रूट दस आंसर यूनिट्स या इकाइया जरूर लिख दियो नाल पंजाबी वाले इकाइया लिख देंगे ठीक है जी आ इत्थे अपना आ क्वेश्चन खत्म हो गया आ कुछ ट्रू फॉल्स जो कि बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है देखियो जी
बिंदु 3-6 दी वाई धुरे तो दूरी 6 इकाइया है। आप हुणे की दसिए दे क्वेश्चन, डिस्टेंस ऑफ पॉइंट 3-6 फ्रॉम वाई एक्सिस, वाई एक्सिस तो यदा डिस्टेंस 6 यूनिट है। जो वाई एक्सिस का डिफरेंस है ना, वाई एक्सिस का डिस्टेंस ने वाई एक्सिस तो तुसी चकोगे एक्स वाला जो कोऑर्डिनेट है, तो आंसर की आना चाहिए 3। इतने कि लिखा हुआ 6, मतलब ये गल बिल्कुल फॉल्स है, गलत है जी। ठीक है, अगे चौथी चौथाई विच एक्स का निर्देशक अंक धनात्मक तो वाई का निर्देशक अंक ऋणात्मक होंगे। इन फोर्थ क्वाड्रेंट एक्स जो कोऑर्डिनेट ने एक्स दे पॉजिटिव होंगे, वाई वाले दे नैगेटिव होंगे। पहली गल तो क्वाड्रेंट होंदा की है, चौथाइया की ने, ए पॉइंट ये जो टॉपिक असल नौवीं क्लास होंदा सी, पर इतने मेरे को क्वेश्चन आ गया, मैं सोचा तुम दस ही देव क्योंकि कई बार थोड़ा चैक कर लेंगे ने। चौथाइया आ होंदिया ने 1, 2, 3, 4, इसे फॉर्म च होंदिया ने, पहली इतने, दूजी इतने, तीजी इतने, चौथी इतने। जे तुसीं पुठा सिद्धा किया तो गलत हो जाएगा, तो चलना ही इदा है, पहली दूजी तीजी चौथी। खास गल की है, जो तुसीं इतने कोई पॉइंट लाओगे गरंटी है दोने पॉजिटिव होंगे। इधरले पासे की तुहानूं नज़र आता, तुसीं अगर गौर करो, देखो एक्स एक्सिस है, इधरले पासे एक्स नैगेटिव है पर वाई पॉजिटिव है, एक्स नैगेटिव वाई पॉजिटिव। इधरले पासे की है, एक्स भी नैगेटिव है वाई भी नैगेटिव है, तो यह इस तरीके का होंगे। चौथे च की है, एक्स पॉजिटिव है वाई नैगेटिव है, तो हूँ एक मिनट, एक्स पॉजिटिव वाई नैगेटिव यही क्या उन्होंने, एक्स पॉजिटिव वाई नैगेटिव चौथे च, तो वह ठीक कह रहे थे, सही है। ठीक है जी, तीसरा क्वेश्चन, एक्स धुरे ते बिंदु वाई जीरो के रूप में होंगे, ऑन एक्स एक्सिस पॉइंट इज इन द फॉर्म ऑफ वाई जीरो। देखो मेन गल ये कि एक्स एक्सिस जो पॉइंट होएगा, एक्स धुरे तो जो बिंदु होएगा, तो वो वाई का मुल मतलब सज्जे हथ वाला जो कोऑर्डिनेट होंगे वह जीरो होना चाहिए, खब्बे जो मर्जी होने कोई लेना देना नहीं। ठीक है जी, तो बस आ गल इतने सही है क्योंकि इतने वाई वाला हिस्सा जीरो है जी, तो आ चीज़ ट्रू आ गई, मतलब राइट साइड वाला जो कोऑर्डिनेट है वह जीरो आ गया, बस वही चाहिए अपन। अगे जे बिंदु समरेखी हो तो त्रिकोण का खेत्रफल जीरो होंगे, समरेखी बिंदु मतलब इंग्लिश भी दस देना, इफ पॉइंट्स आर क्लीनियर एरिया ऑफ ट्रायंगल इज इक्वल टू जीरो। देखो जे पॉइंट्स क्लीनियर नहीं होंगे, जे समरेखी नहीं होंगे, फिर पता की बनता, जिमें आ समरेखी नहीं है, एक उपर है एक नीचे है, किमें टेढ़े बिंगे ने, तो जो मिलाओगे त्रिभुज बनेगा, तो जे आप बिंदु समरेखी ले लिए कोलीनियर ले लिए तो तीन एक दूजे के पिछे तो निकल जाएंगे। ओहो कई बार मेरे हाथ, ठीक है जी, तो ट्रायंगल बनेगा ही नहीं, सीधी एक लाइन खिंची गई, तो इस टाइम अगर ट्रायंगल नहीं बनता तो त्रिभुज का एरिया की बनेगा, की आऊगा जीरो। बिल्कुल सही गल है जी, मतलब यही गल इन्हें ट्रू सी। ठीक है, उपर वाला यदा आंसर ट्रू है। चौथे का पंजवा की है, वाई धुरे ते बिंदु ए जीरो के रूप में होंगे। देखो वाई धुरे का की खास है, वाई धुरे ते जो बिंदु होगा वो एक्स वाले कोऑर्डिनेट की वैल्यू हमेशा जीरो होएगी। अगर कोई पॉइंट वाई एक्सिस ते है तो लैफ्ट वाला हिस्सा जीरो होना चाहिए, इतने तो इन्होंने वाई वाला जीरो करता तो इतने लिखता, मतलब पक्का गलत काम किया, तो आ लास्ट वाले का आंसर गलत है। ठीक है जी, फॉल्स। तो बस इन्ने को ही सीगे वन मार्क वाले क्वेश्चन, अगली बार आप करांगे 8वें चैप्टर दे, तो जल्दी ही आप बंदा चैप्टर निबेड़ के फिर आप मेन इंपोर्टेंट क्वेश्चन तो दसने ने। सब तो पहला थेल्स थ्योरम करांगे, फिर पाइथागोरस वगैरह, मिलते हैं जी। तो इस वीडियो च बस इन्ना कु ही, मिलते हैं आप नैक्सट वीडियो दे विच। ये वीडियो तुहानू किवें लगी प्लीज़ नीचे कमेंट करके दस्सियो जी।
ਬਾਕੀ ਸਾਡੀਆਂ ਹੋਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਲਿੰਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਮਿਲ ਜਾਣਗੇ। ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਲਿਓ, ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪਲੀਜ਼ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਿਓ। ਅਤੇ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨੀਚੇ ਪੇਟੀਐਮ ਨੰਬਰ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ। ਚੰਗਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।